Massive ice storm on 28th May 2023. हाय गाइस, आज ओले गिर रहे हैं, बहुत ज़्यादा ओले गिर रहे हैं। मैंने बहुत सारे ओले उठा के भी खाए हैं। वो मैंने बर्तन रखे हैं पानी इकट्ठे करने के लिए। तो अगर आपके भी यहाँ पे बारिश आ रही है तो प्लीज़ कमेंट करें कि आपके भी यहाँ पे इसी दिन बारिश आई थी।